नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारा YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सब सीखेंगे LED टीवी की साउंड प्रॉब्लम को रिपेयर करना। तो देखिए, हमारे पास जो LED टीवी आई है, ये हमारी 36 इंच की LED टीवी है और इसमें साउंड नहीं आ रही है। ठीक है, हम रिसीवर के साथ कनेक्शन करके रखे हैं और LED टीवी पर हमारी सारी वॉल्यूम जो है फुल्ली करके रखे हैं, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। देख सकते हैं यहाँ साउंड हमारी 97 तक हम करके रखे हैं, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। चलिए देखिए, ये देखिए हम फुल्ली कर देते हैं 100 तक, फिर भी हमारी साउंड इसमें नहीं आ रही है। तो चलिए इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है दोस्तों, आज हम बहुत ही आसानी पूर्वक से इसे सॉल्व करना सीखेंगे। तो सर, आप सभी से हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी एक लाइक ज़रूर कर देना है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको टीवी को खोलते हैं और आपको दिखाते हैं खोल के इसमें स्पीकर की प्रॉब्लम है या कोई प्रॉब्लम आईसी से आई है। ठीक है, तो सभी हम प्रॉब्लम को आज मेजर करेंगे और बिल्कुल आसानी पूर्वक से हम ठीक करने की तरीके भी आपको हम बताएंगे। ठीक है, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम टीवी को ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम कहाँ से आई है। ठीक है, तो देख सकते हैं LED टीवी को हम खोल के रख चुके हैं और देखिए यहाँ दो स्पीकर हमारे दोनों भाग पर लगी हुई है और स्पीकर जो है दोस्तों अंदर से हमारी कवर पर पैक की हुई है। तो हम स्पीकर को कैसे चेक कर पाएंगे, तो यहाँ देखिए इस तार से हम मल्टीमीटर के द्वारा हम इसमें चेक करके देखेंगे। ठीक है, अगर हमारी स्पीकर सही है तो इस मदरबोर्ड पर हम अक्सर देखें दोस्तों, यहाँ जो आईसी लगा हुआ है ये हमारी साउंड आईसी है। ठीक है, और इस कवर को हमारी यहाँ से आउट होती है हमारी स्पीकर। ठीक है, और यहाँ जो चार रजिस्टर लगा हुआ है ये चारों तार के लिए है। ठीक है, यहाँ चार जो कनेक्टर है ये चारों रजिस्टर यहाँ सप्लाई आया हुआ है। ठीक है, तो ये जो हमारी आईसी है, इस आईसी को जब भी हमारी आईसी ख़राब हो जाती है या तो खरखराने की आवाज़ आने लगती है या तो कई मदरबोर्ड में हमें देखने को मिला है कि इसमें साउंड ही डायरेक्टली बंद हो जाता है। और अभी फ़िलहाल जो हम टीवी खोले हैं दोस्तों, इसमें हमारी कभी कभी साउंड जो है दोस्तों घराने की आने लगती है। तो ये आईसी श्योर हमारी ख़राब है। ठीक है, तो इस आईसी को हम जो है दोस्तों सेम नंबर हमारे पास है नहीं, लेकिन हम कैसे ठीक करेंगे, तो चलिए एक नया तरीका सीखते हैं जिसकी मदद से हम आईसी बिना लगाए ही हम साउंड को क्लियर कर सकते हैं। तो ठीक है, तो चलिए हम दिखाते हैं। इसके लिए हम जो है दोस्तों ये हम मॉड्यूल लगाने वाले हैं। ठीक है, ये मॉड्यूल अगर आप लगाना नहीं जानते हैं तो बिल्कुल आप सही वीडियो को क्लिक किए हैं, पूरी वीडियो देखिए दोस्तों। आज हम आपको सिखाएंगे इस मॉडल के ज़रिए भी हम स्पीकर को बहुत ही आसानी पूर्वक से बजा सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं फटाफट। सबसे पहले देखिए इसमें जो लगी हुई है सभी पॉइंट को देख लेंगे। नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ 5 वोल्ट देना है और यहाँ लेफ़्ट और राइट जो है दोस्तों LR पॉइंट के लिए है और यहाँ भी देख सकते हैं स्पीकर के लिए लेफ़्ट और राइट दो स्पीकर हमें इसमें आउटपुट देखने को मिला है। चलिए फटाफट हम इसकी वायरिंग करते हैं और इसमें हम सेट करके आपको हम बजा के दिखाते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए हम सर्किट बोर्ड का जो अंदर साइड है हमें 5 वोल्ट का कहीं सप्लाई देखने को नहीं मिला, तो यहाँ बाहर से हमें देखने को मिला। देखिए इस कैपेसिटर पर हमें नेगेटिव और पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। चलिए हम आपको चेक करके दिखाते हैं। सबसे पहले इस मॉड्यूल को लगाने के लिए हमें 5 वोल्ट की सप्लाई ढूंढना है। ठीक है, तो यहाँ से हम नेगेटिव एक वायर को हम कनेक्ट कर देंगे और पॉजिटिव से हम यहाँ देखिए इस कंडेंसर पर हम देखेंगे। देखिए ये देखिए 5 वोल्ट सप्लाई हमारी इस सिरा पर आ रही है। ठीक है, देखिए तो यहाँ एक नेगेटिव वायर हम जो है सोल्डिंग करके रखे हैं। देखिए ठीक है, कहीं भी ग्राउंड हम ले चुके हैं और पॉजिटिव वायर हम इस कैपेसिटर से हम आउट वायर को निकालते हैं और इस पर हम सीरीज करते हैं। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ से चारों डायोड को जो है हम रिमूव कर चुके हैं। ठीक है, और इसकी जो प्रोब है, इसकी प्रोब हमारी यहाँ से हमें सर्किट को मिला लेना है। ठीक है, 2 लेफ़्ट के लिए है और 2 राइट के लिए है। ठीक है, यहाँ तक लेफ़्ट राइट दोनों यहाँ से हमारी बहुत ही आसानी पूर्वक से यहाँ मिल जाएगी। ठीक, इसको मिला लीजिएगा। अब चलिए यहाँ से हम तार जो है दोस्तों 4 वायर हम इसमें भी जोड़ेंगे और यहाँ से डायरेक्टली मॉड्यूल पर हम सेट करेंगे। ठीक है, उसके बाद आगे की वीडियो भी हम आपको दिखाते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ 4 वायर हम जोड़ चुके हैं जो कि इस सर्किट से निकला है। ठीक है, अब यहाँ से डायरेक्टली अगर स्पीकर का वायर काट करके हम
इसमें भी जोड़ देंगे फिर भी हमारी हो जाएगी। देखिए लेफ़्ट और राइट दिया हुआ है, ठीक है। चलिए हम दिखाते, देखिए ये हमारी आउट है। देखिए लेफ़्ट और राइट 2 स्पीकर इसमें बजेगा, सॉरी दोस्तों एक स्पीकर इसमें और एक स्पीकर इसमें, यानी कि 2 स्पीकर दोनों साइड लेफ़्ट राइट मिला के, ठीक है। तो लेफ़्ट राइट की जो वायर है यहाँ से हमें जोड़ देना है। इसकी वायर हमें लेफ़्ट और राइट ये दोनों को हमें सीरीज करना है इसी जगह। चलिए हम फटाफट करते हैं दोस्तों। देखिए एक हाथ से हम फ़ोन को पकड़ रखे हैं जिसके कारण हम लाइव नहीं दिखा पा रहे हैं, लेकिन दोस्तों इसमें आपको हम अच्छी तरह से समझाना लेकिन इसमें हम अच्छी तरह से आपको भी हम समझा रहे हैं, ठीक है। देखिए ये दोनों वायर जो है हमारी लेफ़्ट में जाएगी और ये दोनों हमारी राइट में जाएगी, ठीक है। और ये हमारी 5 वोल्ट है जो कि यहाँ 5 वोल्ट लिखा हुआ है। देखिए ये 5 वोल्ट माइनस और प्लस, तो माइनस और प्लस में ही 5 वोल्ट हमें सोल्डिंग कर देना है। और उसके बाद दोस्तों हमें लेफ़्ट और राइट की हमारी RL की जो वायर होती है दोस्तों, यानी कि यहाँ से हम कनेक्ट ले लेंगे, यहाँ से हम कनेक्शन ले लेंगे इसमें हम, ठीक है। तो चलिए हम दिखाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो भी भाई वीडियो को देख रहे हैं फुल्ली वॉच कीजिए, गारंटी है दोस्तों ये वीडियो अगर देख लेंगे तो सक्सेस आपकी ज़रूर होगी, ठीक है। तो चलिए हम करके दिखाएंगे दोस्तों लाइव प्रूफ। हम कई बार टीवी पर हम जो है ऐसा ही हम साउंड कार्ड के ज़रिए हम स्पीकर को बजा के दिए हैं कस्टमर को, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास जो प्रॉब्लम आई है इस प्रॉब्लम को भी आज हम सॉल्व करके दिखाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर बने रहिए, ठीक है। यहाँ देखिए एक वायर को हम इसमें सॉल्व कर देंगे, ठीक है। ये देखिए ये सॉल्व हो चुका है। अब यहाँ से हमें 5 वोल्ट की जो पॉजिटिव वायर है इसे हमें यहाँ से लेना है। देखिए ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है इस कैपेसिटर से हम लेंगे, ठीक है। अब इस वायर को हम पॉजिटिव जो है यहाँ 5 वोल्ट पॉजिटिव लिखा हुआ है, देखिए ध्यानपूर्वक ये 5 वोल्ट लिखा हुआ है, इस पर हम पॉजिटिव वायर को 5 वोल्ट कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। अब जो है दोस्तों हमारी वायरिंग कंप्लीट इसी के साथ हो जाएगी। अब हमें जो है एक बार टीवी को स्टार्ट करके एक बार चेक करके देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हम टीवी को स्टार्ट अप करेंगे, ठीक है। ये देखिए फुल्ली वायरिंग हमारी हो चुकी है। अब यहाँ से हम जो है दोस्तों पैनल को इस तरह से खड़ा करेंगे और एक बार हम पावर दे करके देखेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है दोस्तों हम दोबारा हम इसमें वीडियो कनेक्शन करेंगे और एक बार हम चेक करके देखेंगे, ठीक है। तो हम देखिए टीवी पर हम पावर दे चुके हैं, टीवी पर हमारी पावर आ चुकी है, ठीक है। यहाँ देखिए पैनल लाइट हमारी रेड कलर की जल रही है। अब स्टैंड बाय से रिलीज करके हम देखेंगे, तो यहाँ देखिए स्टैंड बाय से भी रिलीज हमारी हो चुकी है टीवी, ठीक है। अब यहाँ जैसे हम इसको स्पीकर जो कनेक्शन है इसको हम तो यहाँ देखिए स्पीकर जो है ये देखिए काम कर रही है, ठीक है। तो स्पीकर हमारे दोनों तरफ काम कर रही है। अब चलिए हम इसको जो है फिटिंग कर लेते हैं और एक बार हम जो है स्टार्ट करके एक बार देखते हैं, ठीक है। पूरी हम फिटिंग कर लेते हैं, ठीक है। हम पावर दे चुके हैं, अब स्टैंड बाय से रिलीज कर देते हैं और यहाँ देख सकते हैं टीवी हमारी स्टार्ट हो चुकी है, देख सकते हैं यहाँ लाइट आ चुकी है, ठीक है। अब चलिए AV मोड पर कर लेते हैं और DTH से कनेक्शन हम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम DTH का पावर दे चुके हैं और ये हमारी केबल है, देख सकते हैं 3RC केबल को हम यहाँ से सेट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम जो है कनेक्शन कर चुके हैं और टीवी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ चलिए हम स्पीकर देखे भी, एक कार्ड हम जो है यहाँ लगाए सेम देख लिए, यहीं पर हम सेट किए हैं और स्पीकर की कनेक्शन यहाँ है। हम चलिए इस सॉकेट को हम लगा के एक बार देखते हैं, तो देख सकते हैं साउंड हमारे टीवी पर आ चुकी है और बिल्कुल प्रॉपर तरीके से जिस तरह से IC काम करती है उस तरह से सेम काम करेगी। देखिए यहाँ वॉल्यूम प्लस दबाने से हमारी यहाँ देख सकते हैं साउंड भी हमारी बढ़ रही है, ठीक है। और यहाँ स्टेप डाउन कर रहे हैं तो हमारी वॉल्यूम जो है कम हो रही है, ठीक है। इसका मतलब हमारी सक्सेसफुली हमारी
साउंड कार्ड जो है लग के तैयार हो चुकी है। अब चलिए इसको पूरी फिटिंग करते हैं और फिर हम पिक्चर को देखते हैं, साउंड को भी देखते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ टीवी को हम स्टार्ट कर चुके हैं। अब चलिए इसमें हम वीडियो कॉल डाल करके हम देखते हैं इसके साउंड, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं साउंड भी आ चुका है, पिक्चर भी आ चुका है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों ये सच्ची वाली वीडियो आप देख करके बहुत खुश होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक करके नोटिफिकेशन घंटी को भी ऑल पर सेट कर लिया। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसा ही टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।